हे गाइस, जैसे कि आज हम बात करेंगे, आपको देखिए बोया का माइक आपने भी खरीदा है। जैसे कि आपको मैं दिखाऊंगा इस तरह से आपको बोया का ने जैसे कि मैंने आपको दिखाया इस तरह से आप बोया का माइक खरीदा है। जैसे कि यहाँ पे देखिए मैंने एक बोया का माइक लगाया है, लेकिन आपको एक प्रॉब्लम जरूर आ रहा होगा। जैसे कि आप यूट्यूबर है या आपका प्रॉब्लम नहीं आया है, लेकिन इस बारे में आपको जानना जरूरी है। ठीक है, जैसे कि आज हम बात करेंगे, आपने बोया का माइक खरीदा लेकिन आपके मोबाइल में जब फेस, जैसे कि मैं यहाँ पे रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ वीडियो की, देखिए मैं इस तरह से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो फेस वाला रिकॉर्डिंग करते टाइम आपको जो बोया का माइक आपने मोबाइल पे जो आपका पिन मिलता है मोबाइल में डालेंगे, मोबाइल में डालने के बाद आपको जैसे यहाँ पे टी शर्ट पे लगा के आप वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं, लेकिन उसमें क्या है आपका वॉइस रिकॉर्डिंग नॉइस ज़्यादा आता है और वॉइस जो माइक, ये जो बोया का माइक है, माइक आपको काम नहीं करता। तो देखिए ये जो बोया का माइक क्यों नहीं काम करता है, जैसे कि सभी डिवाइस में काम करता है या नहीं करता है मुझे आइडिया नहीं, लेकिन जैसे कि मेरे खिलाफ में मेरे डिवाइस में काम नहीं किया और मैंने 2-3 डिवाइस में उसको Xiaomi को 2 डिवाइस में मैंने अटैच किया था, लेकिन जैसे कि नॉइस ज़्यादा आता है, लेकिन जो बोया का माइक काम नहीं करता। ठीक है, जैसे कि रिकॉर्डिंग में काम करता है लेकिन फेस रिकॉर्डिंग में काम नहीं करता। जैसे कि मैं आपको इस तरह से फेस रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो आपको देखिए इसको सॉल्यूशन करने के लिए आपको देखिए ये बोया का माइक फेंकना नहीं है, वो काटना नहीं है। जैसे कि आपका बोया का माइक कुछ नहीं है, आपका बोया का माइक सही है, लेकिन आपका डिवाइस के अंदर कुछ आपको सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा, इस बारे में हम जानेंगे। ठीक है, जैसे कि देखिए आपको प्ले स्टोर पे जाएंगे, उसके बाद आपको पूरा प्रोसेस बात करेंगे। चलिए स्क्रीन पर सबसे पहले आपको आपका मोबाइल पे ओपन कीजिए प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको देखिए यहाँ पे सर्च करेंगे ओपन कैमरा। जैसे कि यहाँ पे देखिए मैंने सर्च किया ओपन कैमरा। जैसे आप सर्च करेंगे, सर्च करते आपके यहाँ पे देखिए आप ओपन कैमरा का एक यहाँ पे एप्लीकेशन आ जाएगा। यहाँ पे देखिए ओपन कैमरा पे क्लिक करेंगे, क्लिक करते हैं यहाँ पे देखिए आपको ये वाला एप्लीकेशन आपको डाउनलोड कर लेना है। जैसे कि देखिए मैंने डिस्क्रिप्शन बार पे भी दे दिया है, यहाँ पे देखिए ओपन कैमरा डाउनलोड कर लेंगे। जैसे कि मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ, तो इसीलिए आपको यहाँ पे देखिए डाउनलोड करके ओपन करेंगे। ओपन करते आपको देखिए क्या सेटिंग करना है आपको मैं बताऊँगा। सबसे ऊपर आपको देख सकते हैं यहाँ पे देखिए सेटिंग का आइकन है, सबसे ऊपर आपको यहाँ पे देखिए सेटिंग है, सेटिंग पर क्लिक करेंगे। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आपको देखिए ऐसा इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे, आपको यहाँ पे सेटिंग करेंगे। जैसे कि आपको मैं बताऊंगा क्या सेटिंग करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए वीडियो सेटिंग, आपको यहाँ पे देखिए वीडियो सेटिंग पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको देखिए नीचे की तरफ आपको जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको रिकॉर्डिंग ऑडियो, उसके बाद यहाँ पे स्टार्ट रीसाइज ऑन मैक्सिमम पर क्लिक ऑन रहने दें, इन दोनों को ऑन रहने दें। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको ऑडियो शॉर्ट्स पे क्लिक करेंगे, ऑडियो शॉर्ट्स पे क्लिक, उसके बाद यहाँ पे देखिए ऑप्टिमाइज फॉर वॉइस पर क्लिक करेंगे। ठीक है, क्लिक करने के बाद आपको देखिए फिर से मैं यहाँ पे देखिए ऑडियो शॉर्ट्स पे जाऊँगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए ऑप्टिमाइज फॉर वॉइस पर आपको क्लिक रहना चाहिए, तभी जाके आपको HD में वॉइस रिकॉर्डिंग होगा और फेस रिकॉर्डिंग में आपको वॉइस नॉइस नहीं आएगा। उसके बाद कभी भी आप फेस रिकॉर्डिंग वीडियो रिकॉर्डिंग करेंगे तो आपका जो ओपन कैमरा एप्लीकेशन के द्वारा आपको वीडियो को रिकॉर्ड करेंगे तो आपका नॉइस नहीं आएगा। उसके बाद आपको बोया माइक अच्छी तरह काम करने लगेगा। थैंक यू दोस्तों।